श्री दुर्गा स्तुति पहला अध्याय। दोहा। वंदो गौरी गणपति शंकर और हनुमान, राम नाम प्रभाव से है सबका कल्याण। गुरुदेव के चरणों की रज मस्तक पे लगाऊं, शारदा माता की कृपा लेखनी का वर पाऊं। नमो नारायण दास जी विप्रन कुल श्रृंगार, पूज्य पिता की कृपा से उपजे शुद्ध विचार। वंदु संत समाज को वंदु भक्तन भेक, जिनकी संगत से हुए उल्टे सीधे लेख। आदि शक्ति की वंदना करके शीश नवाऊं, सप्तशती के पाठ की भाषा सरल बनाऊं। क्षमा करे विद्वान सब जान मुझे अनजान, चरणों की रज चाहता बालक भक्त नादान। घर घर दुर्गा पाठ का हो जाए प्रचार, आदि शक्ति की भक्ति से होगा बेड़ा पार। कलयुग कपट कियो निज डेरा, कर्मों के वश कष्ट घनेरा। चिंता अग्नि में निज दिन जरई, प्रभु का सिमरन कभू न कहरी। यह स्तुति लिखी तिनके कारण, दुख नाशक और कष्ट निवारण। मार्कंडेय ऋषि करे बखाना, सत सुनाई लावे निज ध्याना। स्वारोचित नामक मनवतर में, सुरत नामी राजा जग भर में। राज करत जब पड़ी लड़ाई, युद्ध में भरी सभी कटकाई। राजा प्राण लिए तब भागा, राजकोष परिवार त्यागा। संजीवन बाट्यो सभी का जाना, राजन मम्य बन में जाना। सुनी खबर अति भयो उदासा, राजपाट से हुआ निराशा। भटकट आयो एक बन माही, मेधा मुनि के आश्रम जाई। मेधा मुनि का आश्रम था कल्याण निवास, रहने लगा सुरत वहां बन संतन का दास। एक दिन आया राजा को अपने राज्य का ध्यान, चुपके आश्रम से निकला पहुंचा बन में आन। मन में शोक अति उपजाए, निज नैन से नीर बहाए। पुरमता अति ही दुख लागा, अपने आप को जान अभागा। मन में राजन करे विरज चारा, कर्मन वश पायो दुख भारा। रहे न नौकर आज्ञाकारी, गई राजधानी भी सारी। विद्ना मोय भय विपरीता, निज दिन रहूं विपन भय भीता। देव करोगे कभू सुहाई, काटो मोरी विपदा सिर आई। सोचत सोच रयो भुआला, आयो वैश्य एक तही काला। तिन राजा को कीन प्रणामा, वैश्य समाधि कयो निज नामा। दोहा। राजा कहे समाधि से कारण दो बतलाए, दुखी हुए मन मालिन से क्यों इस बन में आए। आहा भरी उस वैश्य ने बोला हो बेचैन, सुमिरन कर निज दुख का भर आए जल नैन। वैश्य कष्ट मन का कह डाला, पुत्रों ने है घर से निकाला। छीन लियो धन संपत्ति मेरी, मोरी जान विपत में घेरी। घर से धक्के खा मैं आया, नारी ने भी दगा कमाया। संबंधी स्वजन सब त्यागे, दुख पावेंगे जीव अभागे। फिर भी मन में धीर न आवे, ममता वश हरदम कल पावे। दोहा। मेरे रिश्तेदारों ने किया नीचों का काम, फिर भी उनके बिना न आए मुझे आराम। सूरत ने कहा मेरा भी ख्याल ऐसा, तुम्हारा हुआ ममता वश हाल जैसा। चले दोनों दुखिया मुनि आश्रम आए, चरण सिर निवा कर वचन ये सुनाए। ऋषिराज कर कृपा बतलाइएगा, हमें भेद जीवन का समझाइएगा। जिन्होंने हमारा निरादर किया है, हमें हर जगह ही बेआदर किया है। लिया छीन धन और सर्वस है जो, किया खाने तक से भी बेवस है जो। ये मन फिर भी क्यों उनको अपनाता है, उन्हीं के लिए क्यों यह घबराता है। हमारा यह मोह तो छुड़ा दीजिएगा, हमें अपने चरणों लगा लीजिएगा। विनती उनकी मान कर मेधा ऋषि सुजान, उनके धीरज के लिए कहे यह आत्मज्ञान। यह मोह ममता अति दुखदाई, सदा रहे जीवों में समाई। पशु पक्षी नर देव गंधर्वा, ममता वश पावे दुख सर्वा। गृह संबंधी पुत्र और नारी, सबने ममता झूठी डारी। यद्यपि झूठ मगर ना छूटे, इसी के कारण कर्म है फूटे। ममता वश चिड़ चोक चुगावे, भूखी रहे बच्चों को खिलावे। ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डोम ये राजा रानी। ममता ने जग को बौराया, हर प्राणी को ज्ञान भुलाया। ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सर पर विपदा भारी। तुमको ज्ञान यथार्थ नाही, तभी तो दुख मानो मन माही। दोहा। पुत्र करे माँ बाप को लाख बार धिक्कार, माता पिता छोड़े नहीं फिर भी झूठा प्यार। योग निंद्रा इसी तो ममता का है नाम, जीवों को कर रखा है इसी ने बेआराम। भगवान विष्णु की शक्ति है, भक्तों के खातिर भक्ति है। महामाया नाम धराया है, भगवती का रूप बनाया है। ज्ञानियों के मन को हरती है, प्राणियों को बेवस करती है। यह शक्ति मन भरमाती है, यह ममता में फंसाती है। यह जिस पर कृपा करती है उसके दुखों को हरती है। जिसको देती वरदान है, यह उसका करती कल्याण है। यही तो विद्या कहलाती है, अविद्या भी बन जाती है। संसार को तारने वाली है, यही दुर्गा महाकाली है। संपूर्ण जग की मालिक है, यह कुल सृष्टि की पालिक है। दोहा। ऋषि ने पूछा राजा ने कारण दो बतलाए, भगवती की उत्पत्ति का भेद हमें समझाओ। मुनि मेधा बोले सुनो ध्यान से, मग्न निंद्रा में विष्णु भगवान थे आराम से शेष शैया पेवे। असुर मधु कैटव वहां प्रगटे दो, श्रवण मैल से प्रभु की लेकर जन्म। लगे ब्रह्मा जी को वो करने खत्म, उन्हें देख ब्रह्मा जी घबरा गए। लखी निंद्रा
प्रभु की तो चकरा गए। तभी मग्न बन ब्रह्मा स्तुति करी कि इस योग निद्रा को त्यागो हरि। कहा शक्ति निद्रा तू बन भगवती, तू स्वाहा तू अम्बे तू सुख संपत्ति, तू सवित्री संध्या विश्वाधार, तू है उत्पत्ति पालन व संहार, तू तेरी रचना से ही ये संसार है, किसी ने न पाया तेरा पार है। गदा शंख चक्र पदम हाथ ले, तू भक्तों के अपने सदा साथ दे। महामाया जब तब चरण ध्याऊं, तुम्हारी कृपा अभय पद पाऊं। ब्रह्मा विष्णु शिव उपजाए, धारण विविध शरीर कर आए। तुम्हारी स्तुति की ना जाए, कोई न पार तुम्हारा पाए। मधु कैटभ मोह मारन आए, तुम बिन शक्ति कौन बचाए। प्रभु के नेत्र से हट जाओ, शेष शैया से इन्हें जगाओ। असुर पर मोह ममता डालो, शरणागत को देवी बचा लो। सुन स्तुति प्रगटी महामाया, प्रभु आंखों से निकली छाया। तामसी देवी नाम धराया, ब्रह्मा खातिर प्रभु जगाया। दोहा। योग निद्रा के हटते ही प्रभु उघाड़े नैन, मधु कैटभ को देखकर बोले क्रोधित बैन। ब्रह्मा मेरा अंश है, मार सके न कोई, मुझसे बल आजमाने को लड़ देखो तुम दोए। प्रभु गदा लेकर उठे, करने दैत्य संहार, पराक्रमी योद्धा लड़े वर्ष वो 5,000। तभी देवी महामाया ने दैत्यों के मन भरमाए, बलवानों के हृदय में दिया अभिमान जगाए। अभिमानी कहने लगे सुन विष्णुधर ध्यान, युद्ध से हम प्रश्न है मांगो कुछ वरदान। प्रभु ते कौतक कर रहे बोले इतना हो, मेरे हाथों से मरो वचन मुझे यह दो। वचनबद्ध वे राक्षस जल को देख अपार, काल से बचने के लिए कहते शब्दोच्चार। जल ही जल चहूँ और ब्रह्म कमल विराज, मारना चाहते हो हमें तो सुनिए महाराज। वध की जो उस जगह पे जलना जहाँ दिखाए, प्रभु ने इतना सुनते ही जांग पे लिया लिटाए। चक्र सुदर्शन से दिए दोनों के सिर काट, खुले नैन रहे दोनों के देखत प्रभु की बाट। ब्रह्मा जी की स्तुति सुन प्रगटी महामाया, पाठ पढ़े जो प्रेम से उसकी करे सहाय। शक्ति के प्रभाव के पहला ये अध्याय, भक्त पाठ कारण लिखा सहज शब्द बनाए। श्रद्धा भक्ति से करो शक्ति का गुणगान, रिद्धि सिद्धि नव निधि दे करे दाती कल्याण। श्री दुर्गा स्तुति दूसरा अध्याय। दुर्गा पाठ का दूसरा शुरू करूँ अध्याय, जिसके सुनने पढ़ने से सब संकट मिट जाए। मेधा ऋषि बोले तभी सुन राजन धर ध्यान, भगवती देवी की कथा करे सबका कल्याण। देव असुर भयो युधा पारा, महिषासुर दैत्यन सरदारा। योद्ध बलि इंद्र से भिड़ियो, लड़ियो वर्षण नागत ना फिरियो। देव सेना तब भागी भाई, महिषासुर इंद्रासन पाई। देव ब्रह्म सब करे पुकारा, असुर राज लियो छीन हमारा। देव ब्रह्मा देवन संग पधारे, आए विष्णु शंकर द्वारे। कही कथा भर नैन नीरा, प्रभु देत असुर बहु पीरा। सुन शंकर विष्णु अकुलाए, भवे तनि मन क्रोध बढ़ाए। नैन भय त्रय देव के लाला, मुखन ते निकलियो तेज विशाला। दोहा। तब त्रय देव के अंगों से निकला तेज अपार, जिनकी ज्वाला से हुआ उज्ज्वल संसार। सभी तेज एक जा मिल जाई, अतुल तेज बल पड़े लखाई। ताही तेज प्रगटी नारी, देख देव सब भयो सुखारी। शिव के तेज ने मुख उपजायो, धर्म तेज ने केश बनाए। विष्णु तेज से बनी भुजाए, कुछ में चंदा तेज समाये। नासिका तेज कुबेर बनाई, अग्नि तेज त्रिनेत्र समाये। ब्रह्मा तेज प्रकाश फैलाए, रवि तेज ने हाथ बनाए। तेज प्रताप हाथ उपजाए, श्रवण तेज वायु से पाए। सब देवन जब तेज मिलाए, शिव ने दुर्गा नाम धराया। दोहा। अट्टहास कर गरजी जब दुर्गा आद भवानी, सब देवन ने शक्ति है माता करके मानी। शुंभ ने त्रिशूल चक्र विष्णु ने दीना, अग्नि से शक्ति और शंख वर्ण से लीना। धनुष बाण तरकश वायु में भेंट चढ़ाया, सागर ने रत्नों का माँ को हार पहनाया। सूर्य ने सब रोम किए रोशन, माता के ब्रज दिया इंद्र ने हाथ में जगदाता के। एरावत ने गले की घंटी ही दे रहे, सिंह हिमालय ने दीना करने को सवारी। काल ने अपना खड़क दिया फिर शीश नवाई, ब्रह्मा जी ने दिया कमंडल भेंट चढ़ाए। विश्वकर्मा ने अद्भुत एक फरसा दे दीना, शेषनाग ने छत्र माता की भेंटा कीना। वस्त्र भूषण नाना भांति देवन पहनाए, रत्न जड़ित मैया के सिर पर मुकुट सुहाए। दोहा। आदि भवानी ने सुनी देवन विनय पुकार, असुरों के संहार को हुई सिंह सिवार। रणचंडी ज्वाला बनी हाथ लिए हथियार, सब देवों ने मिल तभी की जय जयकार। चली सिंहचर दुर्गा भवानी, देवसेन को साथ लिए। सब हथियार सजाए, रण में अति भयानक रूप लिए। महिषासुर राक्षस ने जब यह समाचार उनका पाया, लेकर असुरों की सेना जल्दी रणभूमि में आया। दोनों दल जब हुए सामने, रणभूमि में लड़ने लगे। क्रोधित हो रणचंडी चली, लाशों पर लाशें पड़ने लगी। भगवती का यह रूप देख असुरों के दिल थे काँप रहे। लड़ने से घबराते थे, कुछ भाग गए कुछ हाफ रहे। असुर के साथ करोड़ों हाथी घोड़े सेना में आए। देख के दिल महिषासुर का व्याकुल हो देवता घबराए। रणचंडी ने दशों दिशाओं में वो हाथ फैलाए थे, युद्ध भूमि में लाखों दैत्यों के सिर काट गिराए थे। देवी सेना भाग उठी, रह गई अकेली दुर्गा ही। महिषासुर सेना के सहित ललकारता आगे बढ़ा, तभी उस दुर्गा अष्टभुजी माँ ने रणभूमि में लंबे सांस लिए। श्वास श्वास में ही अम्बे जी ने लाखों ही गण प्रकट किए। बलशाली गण बड़े वो आगे सजे सभी हथियार से।
गूंज उठा आकाश, तभी माता के जय जयकारों से पृथ्वी पर असुरों के लहू की लाल नदी वह बहती थी। बच नहीं सकता दैत्य कोई, ललकार के देवी कहती थी। लकड़ी के ढेरों को अग्नि जैसे भस्म बनाती है, वैसे ही शक्ति की शक्ति दैत्य मिटाती जाती है। सिंह चढ़ी दुर्गा ने पल में दैत्यों का संहार किया। पुष्प देवों ने बरसाए, माता का जय जयकार किया। भक्त जो श्रद्धा भाव से दुर्गा पाठ को पढ़ता जाएगा, दुखों से वह रहेगा बचता, मन वांछित फल पाएगा। दोहा। हुआ समाप्त दूसरा दुर्गा पाठ अध्याय। भक्त भवानी की दया, सुख संपत्ति घर आए। श्री दुर्गा स्तुति तीसरा अध्याय। दोहा। चशुर ने नित सेना का सुना जभी संहार, क्रोधित होकर लड़ने को आप हुआ तैयार। ऋषि मेधा ने राजा से फिर कहा, सुनो तृतीय अध्याय की अब कथा। महायोद्धा चशुर था, अभिमान में गरजता हुआ आया मैदान में। वह सेनापति असुरों का वीर था, चलाता महाशक्ति पर तीर था। मगर दुर्गा ने तीर काटे सभी, कई तीर देवी चलाए तभी। जभी तीर तीरों से टकराते थे तो दिल शूरवीरों के घबराते थे। तभी शक्ति ने अपनी शक्ति चला, वह रथ असुरों का टुकड़े टुकड़े किया। असुर देख बल माँ का घबरा गया, खड़ग हाथ ले लड़ने को आ गया। किया वार गर्दन पे जब शेर की, बड़े वेग से खड़ग मारी तभी। भुजा शक्ति पर मारा तलवार को, वह तलवार टुकड़े गई लाखों। असुर ने जलाई जो त्रिशूल भी, लगी माता के तन को वह फूल सी। लगा कांपने देख देवी का बल, मगर क्रोध से चैन पाया न पल। असुर हाथी पर, माता थी शेर पर, लाई मौत थी दैत्य को घेर कर। उछल सिंह हाथी पे ही जा चढ़ा, वह माता का सिंह दैत्य से जा लड़ा। जभी लड़ते लड़ते गिरे पृथ्वी पर, बड़ी भद्रकाली तभी क्रोध कर। असुर दल का सेनापति मार कर, चली काली के रूप को धार कर। गरजती खड़ग को चलाती हुई, वह दुष्टों के दल को मिटाती हुई। पवन रूप हलचल मचाती हुई, असुर दल जमी पर सुलाती हुई। लहू की वह नदियाँ बहाती हुई, नए रूप अपने दिखाती हुई। दोहा। महाकाली ने असुरों की जब सेना दी मार, महिषासुर आया तभी रूप भैंसे का धार। सवैया। गर्ज उनकी सुनकर लगे भागने गण, कई भागतों को असुरों ने संहारा। खूरों से दबाकर कई पीस डाले, लपेट अपनी पूंछ में कईयों को मारा। जमी आसमां को गर्ज से हिलाया, पहाड़ों को सींगों से उसने उखाड़ा। श्वासों से बेहोश लाखों ही कीने, लगे करने देवी के गण हाहाकारा। विकल अपनी सेना को दुर्गा ने देखा, चढ़ी सिंह पर मार किलकार आई। लिए शंख चक्र गदा पद्म हाथों, वह त्रिशूल फरसा ले तलवार आई। किया रूप शक्ति ने चंडी का धारण, वह दैत्यों का करने थी संहार आई। किया बांध भैंसे को निज पाश में जड़, असुरों ने वह भैंसे की देह पलटाई। बना शेर सम्मुख लगा गर्जने वो, तो चंडी ने हाथों में फरसा उठाया। लगी काटने दैत्य को सिर को दुर्गा, तो तज सिंह का रूप नर बन के आया। जो नर रूप की माँ ने गर्दन उड़ाई, तो गज रूप धारण किया बिलबिलाया। लगा खींचने शेर को सूंड से जब, तो दुर्गा ने सूंड को काट गिराया। कपट माया पर दैत्य ने रूप बदला, लगा भैंसा बन के उपद्रव मचाने। तभी क्रोधित होकर जगत माता चंडी, लगी नेत्रों से अग्नि बरसाने। धमकते हुए मुख से प्रगटी ज्वाला, लगी सब असुरों को ठिकाने लगाने। उछल भैंसे को पीठ पर जा चढ़ी वह, लगी पाँव से उसकी देह को दबाने। दिया काट सर भैंसे का खड़ग से जब, तो आधा ही तन असुर का बाहर आया। तो त्रिशूल जगदम्बे ने हाथ लेकर महादुष्ट का शीश धड़ से उड़ाया। चली क्रोध से मैया ललकारती तब, किया पल में दैत्यों का सारा सफाया। भक्त पुष्प देवों ने मिलकर गिराए, अप्सराओं व गंधर्वों ने राग गाया। तृतीय अध्याय में है महिषासुर संहार, जो पड़े जो प्रेम से मिटते कष्ट अपार। श्री दुर्गा स्तुति चौथा अध्याय। आदि शक्ति ने जब किया महिषासुर का नाश, सभी देवता आ गए तब माता के पास। मुख प्रश्न से माता के चरणों में शीश झुकाए, करने लगे वह स्तुति मीठे बैन सुनाए। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीश झुकाते हैं, तेरी जयकार मनाते हैं। जय जय अम्बे, जय जगदम्बे, जय दुर्गा आदि भवानी की, जय जय शक्ति महारानी की, जय अभयदान वरदानी की, जय अष्टभुजी कल्याणी की। तुम माँ तेज शक्तिशाली, तुम ही हो अद्भुत बलवाली, तू रणचंडी तू महाकाली, तुम दासों की हो रखवाली। हम तेरे ही गुण गाते हैं, तुम दुर्गा बनकर तारती हो, चंडी बन दुष्ट संहारती हो, काली रण में ललकारती हो, शक्ति तुम बिगड़ी संवारती हो। हम तेरे ही गुण गाते हैं, हर दिल में वास तुम्हारा है, तेरा ही जगत पसारा है। तुमने ही अपनी शक्ति से बलवान दैत्य को मारा है। हम तेरे ही गुण गाते हैं, ब्रह्मा विष्णु महादेव बड़े, तेरे दर पर कर जोड़ खड़े, वर पाने को चरणों में पड़े, शक्ति पा
राजा दैत्य से लड़े हम तेरे ही गुण गाते हैं। हर विद्या का है ज्ञान तुझे, अपनी शक्ति पर मान तुझे, हर एक की है पहचान तुझे, हर दास का माता ध्यान तुझे, हम तेरे ही गुण गाते हैं। ब्रह्मा जब दर पर आते हैं वेदों का पाठ सुनाते हैं, विष्णु जी चवर झुलाते हैं, शिव शंभु नाद बजाते हैं, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तू भद्रकाली है कहलाई, तू पार्वती बनकर आई दुनिया का पालन करने को, तू आदि शक्ति है महामाई, हम तेरे ही गुण गाते हैं। भूखों को अन्न खिलाए तू, भक्तों के कष्ट मिटाए तू दयावान दाती मेरी, हर मन की आस पुजाए तू, हम तेरे ही गुण गाते हैं। निर्धन के तू भंडारे भरे, तू पतितों का उद्धार करे, तू अपनी शक्ति दे करके भवसागर से भी ये पार करे, हम तेरे ही गुण गाते हैं। है त्रिलोक में वास तेरा, हर जीव है मैया दास तेरा, गुण गाता जमी आकाश तेरा, हमको भी है विश्वास तेरा, हम तेरे ही गुण गाते हैं। दुनिया के कष्ट मिटा माता, हर एक की आस पुजा माता, हम और नहीं कुछ चाहते हैं, बस अपना दास बना माता, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तू दया करे तो मान भी हो, दुनिया की कुछ पहचान भी हो, भक्ति से पैदा ज्ञान भी हो, तू कृपा करे कल्याण भी हो, हम तेरे ही गुण गाते हैं। देवों ने प्रेम पुकार करी, माँ अम्बे झट प्रसन्न हुई, दर्शन देकर जग की जननी मधुर वाणी में कहने लगी, मांगो वरदान जो मन भाए। देवों ने कहा तब हर्षाए, जब भी हम प्रेम से याद करें माँ देना दर्शन दिखलाए, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तब भद्रकाली यह बोल उठी, तुम करोगे याद मुझे जभी, मैं संकट दूर करूं तभी। इतना कह अंतर ध्यान हुई, तब भक्त खुशी हो सबने कहा, जय जगतारणी भवानी माँ, हम तेरे ही गुण गाते हैं। वेदों ने पार न पाया है, कैसी शक्ति महामाया है, लिखते लिखते यह दुर्गा पाठ मेरा भी मन हर्षाया है। नादान भक्त पे दया करो, शारदा माता सिर हाथ धरो, जो पाठ प्रेम से पढ़ जाए, मुँह मांगा माता वर पाए, सुख संपत्ति उसके घर आए, हर समय तुम्हारे गुण गाए, उसके दुख दर्द मिटा देना, दर्शन अपना दिखला देना, हम तेरे ही गुण गाते हैं। जयकार स्तोत्र पढ़े जो मन चितलाए, भगवती माता उसके सब देगी कष्ट मिटाए, माता के मंदिर में जा 7 बार पढ़ जोए, शक्ति के वरदान से सिद्ध काम ना होए। भक्त निरंतर जो पढ़े पाठ एक ही बार, सदा भवानी सुख दे भरती रहे भंडार। इस स्तोत्र को प्रेम से जो भी पढ़े सुनाए, हर संकट में भगवती होवे आन सहाय, मान इज्जत सुख संपत्ति मिले भक्त भरपूर, दुर्गा पाठी से कभी रहे न मैया दूर। भक्त की रक्षा सदा ही करो जगत महारानी, जगदम्बे महाकाली चंडिक आदि भवानी। श्री दुर्गा स्तुति 5वां अध्याय। ऋषिराज कहने लगे, सुन राजन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ 5वां में अध्याय। एक समय शुंभ निशुंभ 2 हुए दैत्य बलवान, जिनके भय से कांपता था ये सारा जहान। इंद्र आदि को जीत कर लिया सिंहासन छीन, खोकर ताज और तख्त को हुए देवता दीन। देवलोक को छोड़कर भागे जान बचाए, जंगल जंगल फिर रहे संकट से घबराए। तभी याद आया उन्हें देवी का वरदान, याद करोगे जब मुझे करूँगी मैं कल्याण। तभी देवताओं ने स्तुति करी, खड़े हो गए हाथ जोड़ सभी, लगे कहने ये मैया उपकार कर, तू आ जलती दैत्यों का संहार कर। प्रकृति महादेवी भद्रा है तू ही गौरी धात्री व रुद्रा है तू है चंद्र रूप तू सुखदायिनी, तू लक्ष्मी सिद्धि है सिंहवाहिनी, है बेअंत रूप और कई नाम है, तेरा नाम जपते सुबह शाम है। तू भक्तों की कीर्ति तू सत्कार है, तू विष्णु की माया तू संसार है, तू ही अपने दासों की रखवार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू हर प्राणी में चेतन आधार है, तू ही बुद्धिमन तू ही अहंकार है, तू ही निद्रा बन देती दीदार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही छाया बन के है छाई हुई, सूक्ष्म रूप सब में समाई हुई, तेरी शक्ति का सब में विस्तार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तृष्णा तू ही क्षमा रूप है, यह ज्योति तुम्हारा ही स्वरूप है, तेरी लज्जा से जग शर्मसार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शांति बन के धीरज धरावे, तू ही श्रद्धा बन के यह भक्ति बढ़ावे, तू ही कांति तू ही चमत्कार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही लक्ष्मी बन के भंडारे भरती, तू ही वृत्ति बन के कल्याण करती, तेरी स्मृति रूप अवतार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही दृष्टि बन तन में विख्यात है, तू हर प्राणी की तात और मात है, दया बन समाई तू दातार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही भ्रांति भ्रम उपजा रही, अधिष्ठात्री तू ही कहला रही, तू चेतन निराकार सकार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शक्ति है ज्वाला प्रचंड है, तुझे पूजता सारा ब्रह्मांड है, तू ही रिद्धि सिद्धि का भंडार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है।
मुझे ऐसा भक्ति का वरदान दो, भक्त का भी उद्धार कल्याण हो। तू दुखिया अनाथों की गमखार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ, नमस्कार है। नमस्कार स्तोत्र को जो पढ़े, भवानी सभी कष्ट उसके हरे। भक्त हर जगह वह मददगार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ, नमस्कार है। दोहा। राजा से बोला ऋषि सुन देवन की पुकार, जगदम्बे आई वहाँ रूप पार्वती धार। गंगा जल में जब किया भगवती ने स्नान, देवों से कहने लगी किसका करते हो ध्यान। इतना कहते ही शिव हुई प्रकट तत्काल, पार्वती के अंश से धारा रूप विशाल। शिव ने कहा मुझको है ध्यान रहे, ये सब स्तुति मेरी ही गा रहे। है शुभ और निशुम के डराए हुए, शरण में हमारी है आए हुए। शिव अंश से बन गई अंबिका, जो बाकी रही वह बनी कालिका। धरे शैलपुत्री ने यह दोनों रूप, बनी एक सुंदर बनी एक रूप। महाकाली जग में विचरने लगी और अम्बे हिमालय पे रहने लगी। तभी चंड और मुंड आए वहां, विचारती पहाड़ों में अम्बे जहां। अति रूप सुंदर ना देखा गया, निरख रूप मोह दिल में पैदा हुआ। कहा जाके फिर शुभ महाराज जी की, देखी है एक सुंदरी आज ही। चढ़ी सिंह पर सैर करती हुई, वह हर मन में ममता को भरती हुई। चलो आंखों से देख लो, भाल लो, रत्न है त्रिलोक का संभाल लो। सभी सुख चाहे घर में मौजूद है, मगर सुंदरी बिना वो बेसुध है। वह बलवान राजा है किस काम का, ना पाया जो साथी है आराम है। करो उससे शादी तो जानेंगे हम, महलों में लाओ तो मानेंगे हम। यह सुनकर वचन शुंभ का दिल बड़ा, महाअसुर सुग्रीव से यूं कहा, जाओ देवी से जाके जल्दी कहो कि पत्नी बनो महलों में आ रहो। तभी दूत प्रणाम करके चला, हिमालय पे जा भगवती से कहा, मुझे भेजा है असुर महाराज ने, अति योद्धा दुनिया के सरताज ने। वह कहता है दुनिया का मालिक हूँ मैं, इस त्रिलोक का प्रतिपालक हूँ मैं। रत्न है सभी मेरे अधिकार में, मैं ही शक्तिशाली हूँ संसार में। सभी देवता सर झुकाए मुझे, सभी विद्या अपनी सुनाए मुझे। अति सुंदर तुम स्त्री रत्न हो क्यों नष्ट करती सुंदरताई को। बनो रानी, बनो मेरी रानी तो सुख पाओगी, ना भटकोगी वन में ना दुख पाओगी। जवानी में जीना वो किस काम का, मिला ना विषय सुख जो आराम का। जो पत्नी बनोगी तो अपनाऊंगा, मैं जान अपनी कुर्बान कर जाऊंगा। दोहा। दूत की बातों पर दिया देवी ने ना ध्यान, कहा डांट कर सुन अरे मूर्ख खोल के कान। सुना मैंने वह दैत्य बलवान है, वह दुनिया में शमजोर धनवान है। सभी देवता हैं उससे हारे हुए, छुपे फिरते हैं डर के मारे हुए। यह माना कि रत्नों का मालिक है वो, सुना यह भी सृष्टि का पालिक है वो। मगर मैंने भी एक प्रण ठाना है, तभी ना असुर का हुक्म माना है। जिसे जग में बलवान पाऊंगी मैं, उसे कंत अपना बनाऊंगी मैं। जो है शुम ताकत के अभिमान में, तो भेजो उसे आए मैदान में। दोहा। कहा दूत ने सुंदरी ना कर यूं अभिमान, शुम निशुम है दोनों ही योद्धा अति बलवान। उनसे लड़कर आज तक जीत सका ना कोई, तू झूठे अभिमान में काहे जीवन खोए। अम्बा बोली दूत से बंद करो उपदेश, जाओ शुम निशुम को दो मेरा संदेश। भक्त कहे दैत्य जो फिर कहना आए, युद्ध की प्रतिज्ञा मेरी देना सब समझाए। श्री दुर्गा स्तुति छठा अध्याय। नव दुर्गा के पाठ का छठा है ये अध्याय, जिसके पढ़ने सुनने से जीव मुक्त हो जाए। ऋषिराज कहने लगे सुन राजन मन लाए, दूत ने आकर शुंभ को दिया हाल बतलाए। सुनकर सब वृतांत को हुआ क्रोध से लाल, ध्रुमलोचन सेनापति बुला लिया तत्काल। आज्ञा दी उस असुर को सेना लेकर जाओ, केशों से तुम पकड़कर उस देवी को लाओ। पाकर आज्ञा शुंभ की चला दैत्य बलवान, सेना 60,000 ले जल्दी पहुंचा आन। देखा हिमालय शिखर पर बैठी जगत आधार, क्रोध से तब सेनापति बोला यूं ललकार, चलो खुशी से आप ही मम स्वामी के पास, नहीं तो गौरव का तेरे कर दूंगा मैं नाश। सुने भवानी ने वचन बोली तज अभिमान, देखूं तो सेनापति कितना है बलवान। मैं अवला तब हाथ से कैसे जान बचाऊं, बिना युद्ध कर किस तरह साथ तुम्हारे जाऊं। लड़ने को आगे बढ़ा सुनकर वचन दलेर, दुर्गा ने हुंकार से किया भस्म का ढेर। सेना तब आगे बड़ी चले तीर पर तीर, कट कट कर गिरने लगे सिर से जुदा शरीर। माँ ने तीखे वाणों की वो वर्षा बरसाई, दैत्य की सेना सब गिर भूमि पे आई। सिंह ने भी कर गर्जना लाखों दिए संहार, सीने दैत्य के दिए निज पंजों से फाड़। लाशों के थे लग रहे रणभूमि में ढेर, चहुतरफा था फिर रहा जगदम्बे का शेर। ध्रुमलोचन और सेना के मरने का सुनहाल, दैत्यराज की क्रोध से हो गई आंखें लाल। चंड मुंड
तब दैत्य से बोला यूं ललकार, सेना लेकर साथ तुम जाओ हो होशियार, मारो जाकर सिंह को देवी लाओ साथ, जीत गर न आए तो करना उसका घात, देखूंगा उस अम्बे को कितनी बलवाली, जिसने मेरी सेना यह मार सभी डाली। आज्ञा पाकर शुंभ की चले दैत्य बलवीर, भक्त इन्हें ले जा रही मरने को तकदीर। श्री दुर्गा स्तुति 7वां अध्याय। चंड मुंड चतुरंगनी सेना को ले साथ, अश्शस्त्र ले देवी से चले करने दो हाथ, गए हिमालय पर जभी दर्शन सबने पाए, सिंह चढ़ी माँ अंबिका खड़ी वहाँ मुस्कुराए, लिए तीर तलवार दैत्य माता पे धाए, दुष्टों ने शस्त्र देवी पे कई बरसाए, क्रोध से अम्बा की आंखों में भरी जुलाली, निकली दुर्गा के मुख से तभी माँ काली, खाल लपेटी चीते की गलमुंडन माला, लिए हाथ में खप्पड़ और एक खड़ग विशाला, लप लप करती लाल जुबा मुँह से थी निकाली, अति भयानक रूप से फिरती थी माँ काली। अट्टाहस कर गर्दी जब दैत्य मेधाई, मार धार करके कीनी असुरों की सफाई, पकड़ पकड़ बलवान दैत्य सब मुंह में डाले, पाँव नीचे पीस दिए लाखों मतवाले, रुंडों की माला में काली शीस परोए, कईयों ने तो प्राण भी डर के मारे खोए, चंड मुंडिये नाश देख आगे बढ़कर आए, महाकाली ने तब अपने कई रंग दिखाए, खड़ग से ही कई असुरों के टुकड़े कर दीने, खप्पर भर भर लहू लगी दैत्य का पीने। दोहा। चंड मुंड का खड़ग से लीना शीस उतार, आ गई पास भवानी के मार एक किलकार, कहा काली ने दुर्गा से किए दैत्य संहार, शुंभ निशुंभ को अपने ही हाथों देना मार। तब अम्बे कहने लगी सुन काली मम बात, आज से चामुंडा तेरा नाम हुआ विख्यात, चंड मुंड को मार कर आई हो तुम आप, आज से घर घर होवेगा नाम तेरे का जाप। जो श्रद्धा विश्वास से सप्तम पढ़े अध्याय, महाकाली की कृपा से संकट सब मिट जाए, नव दुर्गा का पाठ यह भक्त करे कल्याण, पढ़ने वाला पाएगा मुँह मांगा वरदान। श्री दुर्गा स्तुति 8वां अध्याय। दोहा। काली ने जब कर दिया चंड मुंड का नाश, सुनकर सेना का मरण हुआ निशुंभ उदास, तभी क्रोध करके बढ़ा आप आगे, इकट्ठे किए दैत्य जो रण से भागे, कुलों की कुलों असुरों की ली बुलाई, दिया हुक्म अपना उन्हें सब सुनाई, चलो युद्ध भूमि में सेना सजा के, फिरो देवियों का निशा तुम मिटा के, अधायुध और शुंभ थे दैत्य योद्धा, भरा उनके दिल में भयंकर क्रोधा, असुर रक्त बीज को ले साथ धाये, चले काल के मुंह में सेना समाये, मुनि बोले राजा वे शुंभ अभिमानी, चला आप ही हाथ में धनुष तानी, जो देवी ने देखा नई सेना आई, धनुष की तभी डोरी माने चढ़ाई, वह टंकार सुन गूंजा आकाश सारा, माँ काली ने साथ किलकार मारा, किया सिंह ने भी शब्द फिर भयंकर, आए देवता ब्रह्मा विष्णु व शंकर, हर एक अंश से रूप देवी ने धारा, वह निज नाम से नाम उनका पुकारा, बनी ब्रह्मा के अंश से देवी ब्राह्मणी, चढ़ी हंस माला कमंडल निशानी, चढ़ी बैल त्रिशूल हाथों में लाई, शिव शक्ति शंकर की जग में कहलाई, वह अम्बा बनी स्वामी कार्तिक की अंशी, चढ़ी गरुड़ आई जो थी विष्णु वंशी, 12 अंश से रूप वारई आई, वह नरसिंह ने नरसिंह कहलाई, ऐरावत चढ़ी इंद्र की शक्ति आई, महादेव जी तब ये आज्ञा सुनाई, सभी मिलके दैत्य का संहार कर दो, सभी अपने अंशों का विस्तार कर दो। दोहा। इतना कहते ही हुआ भारी शब्दापार, प्रगटी देवी चंडिका रूप भयानक धार, घोर शब्द से गर्ज कर कहा शंकर से जाओ, बनो दूत संदेश यह दैत्य को पहुँचाओ, जीवित रहना चाहते हैं तो जा बसे पाताल, इंद्र को त्रिलोक का दे वह राज्य संभाल, नहीं तो आए युद्ध में तज जीवन की आस, इनके रक्त से बुझेगी माँ काली की प्यास, शिव को दूत बनाने से शिव दूती हुआ नाम, इसी चंडी महामाया ने किया घोर संग्राम, दैत्य ने शिव शंभू की मानी एक न बात, चले युद्ध करने सभी लेकर सेना साथ, असुरी सेना ने तभी ली सब शक्तियां घेर, चले तीर तलवार तब हुई युद्ध की छेड़, दैत्य पर जब देवियां करने लगी प्रहार, छिन भर में होने लगा असुर सेना संहार, दशों दिशाओं में मचा भयानक हाहाकार, नव दुर्गा का छा रहा था वहाँ तेज अपार, सुन काली की गर्जना हुए व्याकुल वीर, चंडी ने त्रिशूल से दिए कलेजे चीर, शिवदूती ने कर लिए भक्षण कई शरीर, अम्बा की तलवार ने कीने दैत्य अधीर, यह संग्राम देख गया दैत्य खींच, तभी युद्ध करने बड़ा रक्त बीज, गदा जाते ही मारी बलशाली ने, चलाए कई बाण तब काली ने, लगे तीर सीने से वापस फिरे, रक्त बीज के रक्त कतरे गिरे, रुधिर दैत्य का जब जबी पर बहा, हुए प्रगट फिर दैत्य ही लाखा, फिर उनके रक्त कतरे जितने गिरे, उन्हीं से कई दैत्य पैदा हुए, ये बढ़ती हुई सेना देखी जभी तो घबरा गए देवता भी सभी,
विकल हो गई जब सब शक्तियाँ, तो चंडी ने माँ कालिका से कहा, करो अपनी जीभा का विस्तार तुम, फैलाओ ये मुंह अपना एक बार तुम। मेरे शस्त्रों से जो लहू गिरे वह धरती के बदले जुबा पर पड़े। लहू दैत्यों का सब पिए जाओ तुम, ये लाशें ही भक्षण किए जाओ तुम। ना इसका जो गिरने लहू पाएगा, तो मारा असुर निश्चय ही जाएगा दोहा। इतना सुन माँ काली ने किया भयानक वेश, गर्ज से घबरा कर हुआ व्याकुल दैत्य नरेश। रक्त बीज ने तब किया चंडी पर प्रहार, रोक लिया त्रिशूल से जगदम्बे ने वार। इसी तभी क्रोध में चंडिका आगे बढ़कर आई, अपनी खड़ग से दैत्य की गर्दन काट गिराई। शीश कटा तो लहू गिरा, चामुंडा गई पी, रक्त बीज के रक्त से सके न निश्चर जी। महाकाली मुंह खोल के धाई, दैत्य के रुधिर से प्यास बुझाई। धरती पे लो गिरने न पाया, खपर भर पी गई महामाया। भयो नाश तब रक्त बीज का, नाची तब प्रश्न हो काल का। असुर सेना सब दीन संहारी, युद्ध में भयो कोलाहल भारी। देवता गण तब अति हर्षाए, धर्यो शीश शक्ति पद पाए। कर जोड़े सब विनय सुनाए, महामाया की स्तुति गाए। चंडिका तब कीनो वरदान, सब देवन का कियो कल्याण। खुशी से नृत्य किया शक्ति ने, वर यह भक्त दिया शक्ति ने। जो यह पाठ पढ़े या सुनाए, मन वांछित फल मुझसे पाए। उसके शत्रु नाश करूंगी, पूरी उसकी आस करूंगी। माँ समपुत्र को मैं पालूंगी, सभी भंडारे भर डालूंगी दोहा। तीन काल है, सत्य है शक्ति का वरदान। नव दुर्गा के पाठ से है सबका कल्याण। भक्ति शक्ति मुक्ति का है यही भंडार, इसी के आश्रय भक्त हो भव सागर पार। नवरात्रों में जो पड़े देवी के मंदिर जाए, कहे मार्कंडे ऋषि मन वांछित फल पाए। वरदाती वरदायिनी सबकी आस पुजाए, प्रेम सहित महामाया की जो भी स्तुति गाए। सिंह सवारी मैया की मन मंदिर जब आए, किसी भी संकट में पड़ा भक्त नहीं घबराए। किसी जगह भी शुद्ध हो पड़े या पाठ सुनाए, भक्त भवानी की कृपा उस पर ही हो जाए। नव दुर्गा के पाठ का 8वां ये अध्याय, निज दिन पढ़े जो प्रेम से शत्रु नाश हो जाए। श्री दुर्गा स्तुति नवम अध्याय। राजा बोला, ये ऋषि महिमा सुनी अपार, रक्त बीज को युद्ध में चंडी दिया संहार। कहो ऋषिवर अब मुझे शुंभ निशुंभ का हाल, जगदम्बे के हाथों से आया कैसे काल। ऋषिराज कहने लगे, राजन सुन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ अब मैं नवम अध्याय। रक्त बीज को जब शक्ति ने रण में मारा, चला युद्ध करने निशुंभ ले कटक अपारा। चारों ओर से दैत्य ने शक्ति को घेरा, तभी चढ़ा महाकाली को भी क्रोध घनेरा। महापराक्रमी शुंभ लिए सेना को आया, गदा उठाकर माँ चंडी को मारन धाया। देवी और दैत्य के तीर लगे फिर चलने, बड़े बड़े बलवान लगे मिट्टी में मिलने। रण में लगी चमकने वो तीखी तलवारें, चारों तरफ लगी होने भयंकर ललकारे। दैत्य लगा रणभूमि में माया दिखाने, एक से लगा अनेक वे अपने रूप बनाने। चंडी काली अम्बा ने त्रिशूल चलाए, क्षण भर में वे योद्धा सारे मार गिराए। शुंभ ने अपनी गदा घुमा देवी पर डाली, काली ने तीखे त्रिशूल से काट वह डाली। सिंह चढ़ी अम्बा ने कर प्रलय दिखलाई, चंडी के खंडे ने हाहाकार मचाई। भर भर खप्पर दैत्य का लहू पी गई काली, पृथ्वी और आकाश में छाई खून की लाली। अष्टभुजी ने शुंभ के सीने मारा भाला, दैत्य को मूर्छित करके उसे रण पृथ्वी पर डाला। शुंभ गिरा तो चला निशुंभ भरा मन क्रोधा, अट्टहास कर गरजा वह बलशाली योद्धा दोहा। अष्टभुजी ने दैत्य के मारा छाती तीर, हुआ प्रगट फिर दूसरा छाती से बलवीर। बड़ा वह दुर्गा की तरफ हाथ लिए हथियार, खड़ग लिए चंडी बड़ी किया दैत्य संहार। शिवदूती ने खा लिए सेना के सब वीर, कौमारी छोड़े तभी धनुष से लाखों तीर। ब्राह्मणी ने मंत्र पर फेंका उन पर नीर, भस्म हुई सेना सभी देवन बांधा धीर। सेना सहित निशुंभ का हुआ रण में संहार, त्रिलोक में मच गया माँ का जय जयकार। भक्त नवम अध्याय की कथा कही सुखसार, पाठ मात्र से ही मिटे भीषण कष्ट आपार। श्री दुर्गा स्तुति 10वां अध्याय दोहा। ऋषिराज कहने लगे, मारा गया निशुंभ, क्रोध भरा अभिमान से बोला भाई शुंभ। अरि चतुर दुर्गा तुझे लाज जरा न आए, करती है अभिमान तू बल औरों का पाए। जगदाती बोली तभी तुझ तेरा अभिमान, मेरी शक्ति को भला सके कहाँ पहचान। मेरा ही त्रिलोक में है सारा विस्तार, मैंने ही उपजाया है ये सारा संसार। चंडी काली ऐन्द्री सभी मेरा रूप, एक हूँ मैं अंबिका मेरे सभी स्वरूप। मैं ही अपने रूपों में एक जान हूँ, अकेली महाशक्ति बलवान हूँ। चढ़ी सिंह पर दाती ललकारती, भयानक अति रूप थी धारती। बड़ा शुंभ आगे गरजता हुआ, गदा को घुमाता तरसता हुआ। तमाशा लगे देखने देवता, अकेले असुर राज था लड़ रहा। अकेली थी दुर्गा इधर लड़ रही, वह हर वार पर आगे थी बढ़ रही। असुर ने चलाए हजारों ही तीर, जरा भी हुई ना वह मैया अधीर। तभी शुंभ ने हाथ मुकद्दर उठाया, असुर माया कर दुर्गा पर वह चलाया। तो चक्र से काटा भवानी ने वो, गिरा धरती पे होके वह टुकड़े दो।
उड़ा शुंभ आकाश में आ गया, वह ऊपर से प्रहार करने लगा। तभी की भवानी ने ऊपर निगाह तो मस्तक का नेत्र वहीं खुल गया। हुई ज्वाला उत्पन्न, बनी चंडी वो, उड़ी वायु में देख पखंडी को। फिर आकाश में युद्ध भयंकर हुआ, वहां चंडी से शुंभ लड़ता रहा। दोहा। मारा रणचंडी ने तब थप्पड़ एक महान, हुआ मूर्छित धरती पे गिरा शुंभ बलवान। जल्दी उठकर हो खड़ा, किया घोर संग्राम, दैत्य के उस पराक्रम से कांपे देव तमाम। बड़ा क्रोध में अपना मुंह खोलकर, गर्ज कर भयानक शब्द बोलकर, लगा कहने कच्चा चबा जाऊंगा, नीचा आज तेरा मिटा जाऊंगा। क्या सन्मुख मेरे तेरी औकात है, तरस करता हूँ नारी की जात है। मगर तूने सेना मिटाई मेरी, अग्नि क्रोध तूने बढ़ाई मेरे हाथों से बचने न पाओगी, मेरे पाँव के नीचे पिस जाओगी। यह कहता हुआ दैत्य आगे बढ़ा, भवानी को यह देख गुस्सा चढ़ा। चलाया वो त्रिशूल ललकार कर, गिरा कट के सिर दैत्य का धरती पर। किया दुष्ट असुरों का माने संहार, सभी देवताओं ने किया जय जयकार। खुशी से वे गंधर्व गाने लगे, नृत्य करके माँ को रिझाने लगे। भक्त चरणों में सिर झुकाते रहे, वे वरदान मैया से पाते रहे। यही पाठ है 10वें अध्याय का। जो प्रीति से पर श्रद्धा से गाएगा, वह जगदम्बे की भक्ति पा जाएगा, शरण में जो मैया की आ जाएगा। दोहा। आद भवानी की कृपा मनोकामना पाए, भक्त जो दुर्गा पाठ को पढ़े सुने और गाए। कही काल विकराल में जो चाहो कल्याण, आदि शक्ति जग जननी का करो प्रेम से ध्यान। श्री दुर्गा स्तुति का करो पाठ भक्त दिन रैन, कृपा से आद भवानी की मिलेगा सच्चा चैन। श्री दुर्गा स्तुति 11वां अध्याय। ऋषिराज कहने लगे, सुनो ए पृथ्वी नरेश, महा असुर संहार से मिट गए सभी कलेश। इंद्र आदि सभी देवता टली मुसीबत जान, हाथ जोड़कर अम्बे का करने लगे गुणगान। तू रखवाली मां शरणागत की करे, तू भक्तों के संकट भवानी हरे। तू विश्वेश्वरी बन के है पालती, शिवा बन के दुख सिर से है टालती। तू काली बचाए महाकाल से, तू चंडी करे रक्षा जंजाल से। तू ब्राह्मणी बन रोग देवे मिटा, तू तेजोमय तेज देती बड़ा। तू माँ बन के करती हमें प्यार है, तू जगदम्बे बन भरती भंडार है। कृपा से तेरी मिलते आराम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तू त्रिनेत्र वाली, तू नारायणी, तू अम्बे महाकाली जगतारणी। गुणों से है पूर्ण मिटाती है दुख, तू दासों को अपने पहुँचाती है सुख। चढ़ी हंस वीणा बजाती है तू, तभी तो ब्राह्मणी कहलाती है तू। वाराही का रूप तुमने बनाया, बनी वैष्णवी और सुदर्शन चलाया। तू नरसिंह बन दैत्य संहारती, तू ही वेदवाणी तू ही स्मृति। कई रूप तेरे कई नाम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तू ही लक्ष्मी श्रद्धा लज्जा कहावे, तू काली बन रूप चंडी बनावे। तू मेघा सरस्वती, तू शक्ति निद्रा, तू सर्वेश्वरी दुर्गा, तू मात इंद्रा। तू ही नैना देवी, तू ही मात ज्वाला, तू ही चिंतपूर्णी, तू ही देवी बाला। चमक दामिनी में है शक्ति तुम्हारी, तू ही पर्वतों वाली माता महतारी। तू ही अष्टभुजी माता दुर्गा भवानी, तेरी माया मैया किसी ने न जानी। तेरे नाम नव दुर्गा सुखधाम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तुम्हारा ही यश वेदों ने गाया है, तुझे भक्तों ने भक्ति से पाया है। तेरा नाम लेने से टलती बलाएं, तेरा नाम दासों के संकट मिटाए। तू महामाया है पापों को हरने वाली, तू उद्धार पतितों का है करने वाली। दोहा। स्तुति देवों की सुनी, माता हुई कृपाल, हो प्रश्न कहने लगी दाती दीनदयाल। सदा दासों का करती कल्याण हूँ, मैं खुश होके देती है वरदान हूँ। जब भी पैदा होंगे असुर पृथ्वी पर, तभी उनको मारूंगी मैं आन कर। मैं दुष्टों के लहू का लगाऊंगी भोग, तभी रक्तदंता कहेंगे ये लोग। बिना गर्भ अवतार धारूंगी मैं, तो शतआक्षी बन निहारूंगी मैं। बिना वर्षा के अन्न उपजाऊंगी, अपार अपनी शक्ति मैं दिखलाऊंगी। हिमालय गुफा में मेरा वास होगा, यह संसार सारा मेरा दास होगा। मैं कलयुग में लाखों फिरूं रूपधारी, मेरी योगिनियाँ बनेंगी बीमारी। जो दुष्टों के रक्तों को पिया करेंगी, यह कर्मों का भुगतान किया करेंगी। दोहा। भक्त जो सच्चे प्रेम से शरण हमारी आए, उसके सारे कष्ट मैं दूंगी आप मिटाए। प्रेम से दुर्गा पाठ को करेगा जो प्राणी, उसकी रक्षा सदा ही करेंगी महारानी। बढ़ेगा 14 भवन में उस प्राणी का मान, भक्त जो दुर्गा पाठ की शक्ति जाए जान। एकादश अध्याय में स्तुति देवन कीन, अष्टभुजी माँ दुर्गा ने सब विपदा हर लीन। भाव सहित इसको पढ़ो जो चाहे कल्याण, मुँह मांगा देती भक्त है दाती वरदान। श्री दुर्गा स्तुति 12वां अध्याय। द्वादश अध्याय में है माँ का आशीर्वाद, सुनो राजा तुम मन लगा देवी देव संवाद। माँ लक्ष्मी बोली तभी करे जो मेरा ध्यान, निज दिन मेरे नामों का जो करता है गान। बाधाएं उसकी सभी करती हूँ मैं दूर, उसके गृह सुख संपत्ति भरती हूँ भरपूर। अष्टमी नवमी चतुर्दशी करके एकाग्रचित, मंत्रम वाणी से करे जो पाठ मेरा नित। उसके पाप व पापों से उत्पन्न हुए कलेश, दुख दरिद्रता सभी मैं करती दूर हमेश।
प्रियजनों से होगा ना उसका कभी वियोग, उसके हर एक काम में दूंगी मैं सहयोग। शत्रु डाकू राजा और शस्त्र से बच जाए, जल में वह डूबे नहीं ना ही अग्नि जलाए। भक्ति पूर्वक पाठ जो पढ़े या सुने सुनाए, महामारी बीमारी का कष्ट न कोई आए। जिस घर में होता रहे मेरे पाठ का जाप, उस घर की रक्षा करूं मेट सभी संताप। ज्ञान चाहे अज्ञान से जपे जो मेरा नाम, हो प्रश्न उस जीव के करूं मैं पूरे काम। नवरात्रों में जो पढ़े पाठ मेरा मन लाए, बिना यत्न कीने सभी मनवांछित फल पाए। पुत्र पौत्र धन धाम से करूं उसे संपन्न, सरल भाषा का पाठ जो पढ़े लगाकर मन। बुरे स्वप्न ग्रह दशा से दूंगी उसे बचा, पढ़ेगा दुर्गा पाठ जो श्रद्धा प्रेम बढ़ा। भूत प्रेत पिशाचिनी उसके निकट न आए, अपने दृढ़ विश्वास से पाठ जो मेरा गाए। निर्जन वन सिंह व्यांग से जान बचाऊं आन, राज्य आज्ञा से भी ना होने दो नुकसान। भंवर से भी बाहर करूं लंबी भुजा पसार, भक्त जो दुर्गा पाठ पर करेगा प्रेम पुकार। संसारी विपत्तियां देती हूँ मैं टाल, जिसको दुर्गा पाठ का रहता सदा ही ख्याल। मैं ही रिद्धि सिद्धि हूँ महाकाली विकराल, मैं ही भगवती चंडिका शक्ति शिवा विशाल। भैरव हनुमत मुख्य गण है मेरे बलवान, दुर्गा पाठी पे सदा करते कृपा महान। इतना कहकर देवी हो गई अंतर ध्यान, सभी देवता प्रेम से करने लगे गुणगान। पूजन करे भवानी का मुँह मांगा फल पाए, भक्त जो दुर्गा पाठ को नित्य श्रद्धा से गाए। वरदाती का हर समय खुला रहे भंडार, इच्छित फल पाए भक्त जो भी करे पुकार। 21 दिन इस पाठ को कर ले नियम बनाए, हो विश्वास अटल तो वाक्य सिद्ध हो जाए। 15 दिन इस पाठ में लग जाए जो ध्यान, आने वाली बात को आप ही जाए जान। 9 दिन श्रद्धा से करे नव दुर्गा का पाठ, नवनिधि सुख संपत्ति रहे वो शाही ठाट। 7 दिनों के पाठ से बल बुद्धि बढ़ जाए, 3 दिनों का पाठ ही सारे पाप मिटाए। मंगल के दिन माता के मंदिर करे ध्यान, भक्त जैसी मन भावना वैसा हो कल्याण। शुद्धि और सच्चाई हो मन में कपट न आए, त्याज कर सभी अभिमान ना किसी का मन तल पाए। सबका ही कल्याण जो मांगेगा दिन रैन, काल कर्म को परख कर करे कष्ट को सहन। रखे दर्शन के लिए निज दिन प्यासे नैन, भाग्यशाली इस पाठ से पाए सच्चा चैन। द्वादश ये अध्याय है मुक्ति का दातार, भक्त जीव होकर निटर उतरे भव से पार। श्री दुर्गा स्तुति 13वां अध्याय। ऋषिराज कहने लगे मन में अति हर्षाए, तुम्हें महात्म देवी का मैंने दिया सुनाए। आज भवानी का बड़ा है जग में प्रभाव, तुम भी मिलकर वैश्य से देवी के गुण गाओ। शरण में पड़ो तुम भी जगदम्बे की, करो श्रद्धा से भक्ति माँ अम्बे की। यह मोह ममता सारी मिटा देवेगी, सभी आज तुम्हारी पूजा देवेगी। तुझे ज्ञान भक्ति से भर देवेगी, तेरे काम पूरे कर देवेगी। सभी आश्रय छोड़ गुण गाइयो, भवानी की ही शरण में आइयो। स्वर्ग मुक्ति भक्ति को पाओगे तुम, जो जगदम्बे को ही ध्याओगे तुम। दोहा। चले राजा और वैश्य सुनकर सब उपदेश, आराधना करने लगे बन में सही कलेश। मार्कंडे बोले तभी सुरत कियो तप घोर, राज तपस्या का मचा चहु और से शोर। नदी किनारे वैश्य ने डेरा लिया लगा, पूजने लगे मिट्टी की प्रतिमा शक्ति बना। कुछ दिन खा फल फूल को किया तभी निराहार, पूजा करते ही दिए 3 वर्ष गुजार। हवन कुंड में लहू को डाला काट शरीर, रहे शक्ति के ध्यान में होकर अति गंभीर। हुई चंडी प्रश्न दर्शन दिखाया, माँ दुर्गा ने वचन मुँह से सुनाया। मैं प्रश्न हूँ मांगो वरदान कोई, जो मांगेगा पाएगा पाओगे तुम मुझसे सोही। कहा राजा ने मुझको तो राज चाहिए, मुझे अपना वही तख्त ताज चाहिए। मुझे जीतने कोई शत्रु न पाए, कोई बैरी माँ मेरे सन्मुख न आए। कहा वैश्य ने मुझको तो ज्ञान चाहिए, मुझे इस जन्म में ही कल्याण चाहिए। दोहा। जगदम्बे बोली तभी राजन भोगो राज, कुछ दिन ठहर के पाओगे अपना ही तुम ताज। सूर्य से लेकर जन्म स्वर्णिक होगा तब नाम, राज करोगे कल भर ए राजन सुखधाम। वैश्य तुम्हें मैं देती हूँ ज्ञान का वह भंडार, जिसके पाने से ही तुम होगे भव से पार। इतना कहकर भगवती हो गई अंतर ध्यान, दोनों भक्तों का किया दाती ने कल्याण। नवदुर्गा के पाठ का 13वां ये अध्याय, जगदम्बे की कृपा से भाषा लिखा बनाए। माता की अद्भुत कथा भक्त जो पढ़े पढ़ाए, सिंह वाहिनी दुर्गा से सब मनवांछित फल पाए। ब्रह्मा विष्णु शिव सभी धरे दाती का ध्यान, शक्ति से शक्ति का ये मांगे सब वरदान। अम्बे आद भवानी का यश गावे गुण संसार, अष्टभुजी माँ अंबिके भरती सदा भंडार। दुर्गा स्तुति पाठ से पूजे सबकी आस, सप्तशती का टीका जो पढ़े मान विश्वास। अंग संग दाती फिरे रक्षा करे हमेश, दुर्गा स्तुति पढ़ने से मिटते भक्त कलेश।